भाई वहाँ के गुलशन के मूली के पराठे खाए थे तूने? मैंने सुना था इसके बारे में। और खामूली के पराठे। और भाई कैसे? अरे मैं मस्त, तू बता भाई। मैं भी बढ़िया यार। अरे वो को सजा दी प्यार की, ऐसा क्या गुनाह किया तो लुट गए, थोड़ा पानी हाँ लुट गए। और भाई कैसे? अरे मैं ठीक हूँ, तू बता। भाई तुझे ये चीज समझ में आई क्या? हाँ भाई कैसा है? एकदम